नेचर, डुअल नेचर हमने स्टार्ट किया था लास्ट क्लास में। आपको मैंने डी ब्रॉगली का कंसेप्ट बताया था, है ना। डी ब्रॉगली ने बताया था कि इलेक्ट्रॉन के दो नेचर होते हैं, वेव नेचर और पार्टिकल नेचर। चैप्टर नंबर क्या था इसका? 10, 11। तो हमने आपको एक फॉर्मूला डिराइव कराया था वेवलेंथ का, लैम्डा इक्वल टू एच अपॉन एमवी। एमवी को हम मोमेंटम भी बोलते हैं ना, एच अपॉन पी। दूसरा हमने लैम्डा और काइनेटिक एनर्जी का कराया था। क्या फॉर्मूला था? लैम्डा इक्वल टू एच अपॉन अंडर रूट 2m के। ये लैम्डा और काइनेटिक एनर्जी की रिलेशन है। के का मतलब काइनेटिक एनर्जी और लैम्डा क्या है? वेवलेंथ। तीसरा हमने लैम्डा और वोल्टेज का डिराइव किया था। क्या था? एच अपॉन अंडर रूट 2m/q_v। ये मैंने आपको बताया था, ये सबके लिए लगा सकते हो, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन, सबके लिए। लेकिन सिर्फ इलेक्ट्रॉन के लिए आए तो ये फॉर्मूला लगाने को बोला था, 12.27 अपॉन अंडर रूट वी एंगस्ट्रॉम। ये हमने फॉर्मूले कल डिराइव करे थे सारे। ठीक है, इन पे क्वेश्चंस अलग अलग वैरायटी के आते हैं। पहले बेसिक से शुरू करेंगे आज, फिर हम अच्छे वाले लेवल तक जाएंगे आज, है ना। अलग अलग वैरायटी के इस पे क्वेश्चन है, बहुत अच्छे अच्छे एनसीईआरटी में है, कुछ बाहर के। पहले बेसिक से शुरू करते हैं, ध्यान से सुनना। ठीक है, एक क्वेश्चन मैं करा रहा हूँ, दो क्वेश्चन मैं करा रहा हूँ, फिर वैसे आपको 2-3 मिलेंगे। क्वेश्चन मत कॉपी करना, जो मैं दूंगा वो करना। ध्यान से सुनो। क्वेश्चन है, एन इलेक्ट्रॉन विद काइनेटिक एनर्जी, लिखना नहीं, सुनो। इलेक्ट्रॉन विद काइनेटिक एनर्जी ऑफ 2.3 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। इलेक्ट्रॉन वोल्ट बेटा यूनिट होती है, आपने पढ़ा ना पिछले साल, ईवी। एक ईवी में इतने जूल होते हैं ना, इलेक्ट्रॉन के चार्ज के बराबर एक ही। तो ईवी में कभी आए तो जूल में बदल लेना, इससे मल्टीप्लाई करके। ठीक है पीयूष? ईवी में आए तो 1.6 10⁻⁻19 से मल्टीप्लाई करके जूल में बदल देना। यहाँ देखना चाहिए ऐसे, है ना, नीचे नहीं। तो जो काइनेटिक एनर्जी दे रखी है, इलेक्ट्रॉन की दे रखी है, जूल में, ईवी में दे रखी है, तो आप क्या करेंगे, इसे 1.6 10⁻⁻19 से मल्टीप्लाई करके जूल में बदल लेंगे। काइनेटिक एनर्जी आ गई। अब उसने बोला कि दो चीजें निकालो, एक तो आप निकालो वेवलेंथ, दूसरा आप निकालो लीनियर मोमेंटम। लीनियर मोमेंटम क्या होता है? पी। एक तो निकालना है वेवलेंथ, दूसरा क्या निकालना है? लीनियर मोमेंटम। तो हमें काइनेटिक एनर्जी दे रखी है, कौन सा फॉर्मूला लगाऊं इनमें से मैं? पहले सेकंड वाला फॉर्मूला। फर्स्ट में तो काइनेटिक एनर्जी है नहीं, तो आप सेकंड वाला ही लगाओगे ना। तो सबसे पहले आप सेकंड वाला फॉर्मूला लगाओगे, एच अपॉन अंडर रूट 2m के। आप क्या करोगे? एच की वैल्यू डाल दो। एच की वैल्यू कितनी होती है? 6.6 10⁻34। एम माने मास, तो मास ऑफ इलेक्ट्रॉन फिक्स है बेटा। मास ऑफ इलेक्ट्रॉन फिक्स है कितना? 9.1 10⁻31। अच्छा, रूट में आए तो आप ये 9.1 को 9 भी ले सकते हो। तो 9.1 को आप चाहो तो 9 × 10⁻31 कर दो, और के का मतलब काइनेटिक एनर्जी वो दे ही रखी है, ये सारी, समझ रहे हो। तो ये जो 31 और 19 से ऐड हो जाएगी ना पावर, 31 और 19 कितना हो गया? 50। तो इवन पावर बना लो, 50 का रूट बाहर आ जाएगा। देखो 50 का बाहर आ जाएगा। ये पॉइंट अगर मैं हटा दूं, पॉइंट हटा दूं, नीचे क्या लगा दूंगा? 10। इसका भी पॉइंट हटा दो, 2 10 आ जाएंगे ना, 100 हो जाएगा। जिसके इसके रूट निकले बाहर निकाल लो। एक तो 50 का रूट बाहर आ गया, 10 की पावर 50 है, बाहर आके क्या बन जाएगा? 25। ये 100 का रूट बाहर आ गया, 100 का रूट नीचे आके क्या हो गया? 10। 9 का रूट बाहर आ गया, कितना आ गया? 3। ये 16 का रूट बाहर आ गया, कितना आ गया? 4। देख रहे हो, रूट के अंदर कमी होती जा रही है। सिर्फ दो ही चीज बची है, 23 और 2। 23 और 2 कितना हुआ? 46। 46 का रूट आप ऐसे निकाल लो, वो पेयर बना के। किससे जाएगा? 7 से जाएगा, 7 से नहीं जाएगा, 6 से जाएगा, 2 से जा रहे हैं कई लोग। 8वीं कक्षा में ऐसे पेयर बनाते हैं, 6 से जाएगा। 6 6 36, बचा कितना? 10। यहाँ क्या लगेगा? पॉइंट। तो यहाँ कितने? 2 0 लगते हैं, है ना। इसका डबल यहाँ लिखना होता है ना। ये 8वीं क्लास में रूट, आज जाके ना 8वीं क्लास की कॉपी बुक खोल लेना एनसीईआरटी नेट पे, और ये पढ़ ले। चलो मैं रूट निकालना तुम्हें किसी दिन 8वीं पढ़ाऊंगा मैं तुम्हें। अच्छा देखो, आज पहले भी ये सुन लो। तो बेटा 46 ऐसे पेयर बनाया, 6 से गया, 6 6 36, बचा कितना? 10। फिर वहां पॉइंट लगाना है, 2 0 लगाना है। इसका डबल यहाँ लिख देना है। 6 का डबल कितना होता है? 12। 12 के आगे ऐसा कोई नंबर सोचो जिससे मल्टीप्लाई करके इसके आसपास आए। 12 का क्या सोचू? 9 सोच लूं? 9 ज्यादा हो जाएगा, 8 सोच लेता हूँ। 8 8 जा 64, बचा कितना? 6। 8 2 जा 16 और 6 22, और 8 1 जा 8 और एक 9 924 आ रहा है। तो 8 गया, कितना आया? 924। तो सीरियस सीरियस सीरियस,
तो ये इसका रूट कितना आया 46 का, तो ये आया रूट कितना आया 6.8, तो बस बहुत है, इतना बहुत है ना। तो ये 25 में से एक गया कितना हो जाएगा 24। अब ये तो कर ही लोगे डिवाइड मल्टीप्लाई, तो यहाँ से आपको लैम्डा मिल जाएगा बच्चों, लैम्डा मिल जाएगा। ये पहला पॉइंट खत्म। फिर उसके बाद लैम्डा का ये वाला फॉर्मूला लगा देना, लैम्डा का ये भी फॉर्मूला होता है ना h/p, ये लैम्डा इसमें डाल देना, h डाल देना, है ना 6.6 × 10⁻34 बचा पी निकल जाएगा ना। कहने का मतलब ये है बेटा कि यही 3 फॉर्मूले हैं, इसी को आगे पीछे लगाते रहना है, ठीक है। अब मैं कहूँ अगला क्वेश्चन, ये समझ में आ गया आपको काइनेटिक। अच्छा इसका उल्टा कि मैं आपको लैम्डा दे दूं, बोलो काइनेटिक एनर्जी निकालो, तो भी इसी से निकल जाएगा। तब इसका स्क्वायरिंग कर लेना, दोनों तरफ स्क्वायर करोगे तभी तो के निकलेगा ना उसके अंदर से, है ना। तब इसको स्क्वायर करके निकालना। अच्छा अगली बात, स्क्वायरिंग कैसे करेंगे, आ गया ना। अच्छा फिर देखो अगला क्वेश्चन नंबर 2। तो पहला ठीक है, पहला समझ में आया, फिर से बताऊं। पहले काइनेटिक एनर्जी दे रखा था, यहाँ डाल देना लैम्डा मिल जाएगा, फिर लैम्डा को यहाँ डाल देना, क्या मिल जाएगा पी। अगला क्वेश्चन, an electron is accelerated, ध्यान सुनना, an electron is accelerated through 36 वोल्ट। तो ये वोल्टेज दे रखी है ना, वोल्टेज कितनी दे रखी है 36 वोल्ट। तो हमें बोला जी वही सेम, फाइंड वेवलेंथ एंड लीनियर मोमेंटम, लैम्डा और पी यही सेम चीज निकालनी है। तो वोल्टेज दे रखा है तो कौन सा लगाएंगे, लास्ट वाला। इलेक्ट्रॉन के लिए आए तो ये लगाओगे, ये वाला सबसे आसान। देखो वी दे रखा है, लैम्डा सीधा सीधा निकल जाएगा। तो लैम्डा का फॉर्मूला क्या लगाएंगे 12.27/√v। तो वोल्टेज कितना दे रखा है 36 का रोड सीधा सीधा निकल ही गया ना, 6 हो गया, काट लेना 2.04 जीरो लगता है ना, वो डिवाइड करते हैं, और एमस्ट्रॉन्ग ले लेना। तो ये क्या आ गया आपका लैम्डा, यूनिट एमस्ट्रॉन्ग ही थी 10⁻⁻10, ठीक है। फिर उसके बाद लैम्डा के बाद पी निकाल लो, लैम्डा का क्या फॉर्मूला होता है h/p। तो लैम्डा उठाओ यहाँ डालो, तो ये जो है इसको मीटर में बदल के डालना पी में, है ना 10⁻−10 होता है ना एमस्ट्रॉन्ग। एच आपको पता ही है 6.6 × 10⁻34, तो बचा पी निकाल लोगे ना। ऐसे में 2-3 क्वेश्चन छोटे छोटे वाले दे रहा हूँ, पहले बेसिक के, फिर उसके बाद हम लेवल बढ़ाते हैं। पहले बेसिक के 2-3 कर लो, पॉज कर दे बेटा।